मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दति मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ मलट्ठी के मतलब शेयर कर रही हूँ। मलट्ठी खांसी, रेशा, बलगम, सांस लेने में मुश्किल और नाक बंद रहने की सूरत में इसको इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी के मुंह से बू आती हो तो उसके लिए भी मलट्ठी का टुकड़ा मुंह में रखने से मुंह की बू ठीक हो जाती है। इस्तेमाल के फ़ायदे हैं कि इससे पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। मलट्ठी का कहवा बनाकर पीने से खांसी, बलगम ठीक होती है। वैसे ही मुंह में लकड़ी का टुकड़ा रखने से भी खांसी ठीक होती है। मलट्ठी का पाउडर बनाकर गर्म पानी के साथ लेने से बलगम निकलना शुरू हो जाती है जो सीने में जमी हुई होती है। मलट्ठी का धुआं लें, इसको कोयले पे इसका पाउडर डालकर मलट्ठी का धुआं सूंघें। इससे भी आपकी नाक खुल जाएगी और अंदरूनी रतूबत जो गंदी नाक में फंसी हुई होती हैं, रेशा, वो भी निकलना शुरू हो जाती है। मलट्ठी 50 ग्राम, काली मिर्च 50 ग्राम, इसको एक एक चुटकी खाएं। इससे आपकी रेशा के साथ साथ आपका लीवर का फंक्शन ठीक हो जाएगा। मैदा में अगर तजाबियत है तो मलट्ठी का कावा बमा शहद लें। मुंह में छाले हों तो मलट्ठी को या तो पका के उसके गरारे करें या फिर उसकी लकड़ी को मुंह में रख लें या पाउडर उसका बना के रख लें। मलट्ठी के गरारे करने से और मलट्ठी का पाउडर मुंह में रखने से भी मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। लीवर को बेहतरीन बनाता है, मैदे की तजाबियत ठीक करता है, खांसी में ये आरामदेह है और नाक बंद खुल जाती है। अल्लाह हाफिज़। आप मेरा चैनल देखते हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी अगली वीडियो आपको आसानी से देखने में मिले। अल्लाह हाफिज़।